ये देखें मानसरा में बारिश हो रही है बहुत तेज, बादल गरज रहा। रुकी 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 रुक गई, शुक्र है रुक गई। अब मैं नीचे उतरा हूँ, रुकी है। ये देखो बहुत तेज़ खतरनाक वाली बारिश हुई है, तेज़ अचानक से जो लगती है ना वो लगी है, अचानक से बस लगी है। मैं बाहर आया, मैंने बोला आपको दिखा दूँ। मौसम देखें फुल काले बादल। चलो नेक्स्ट व्लॉग में मिलते हैं नेक्स्ट बारिश के साथ। बाय बाय।